आखिर पाकिस्तान में दंगल मूवी को क्यों बैन किया गया है और दुनिया की सबसे महंगी कॉफी कौन सी है? फैक्ट नंबर 1, नारी शक्ति को बढ़ावा देने वाली दंगल मूवी को पाकिस्तान में इसलिए बैन किया गया है। जब दंगल मूवी खत्म होती है तब हमारे भारत का राष्ट्रगान बजता है और पाकिस्तान ये नहीं चाहता कि भारत का राष्ट्रगान पाकिस्तान में बजे, इसलिए पाकिस्तान में दंगल मूवी को बैन किया गया है। फैक्ट नंबर 2, दुनिया की सबसे महंगी कॉफी जैकोबर्ट्स कॉफी है, जिसकी कीमत 1,20,000 पर केजी है। ब्राजील में पाई जाने वाली जैकोबर्ट जिसकी पोटी से एक कॉफी बनती है, इसलिए ये कॉफी इतनी महंगी है। आप ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब कीजिए।